आखिर तुम मुझे छोड़ क्यों नहीं देते? ये लो काजल, मैंने खुद ही मार लिया। तुम तो यही चाहती हो ना? चलो बेटा, अब हम इस गांव में नहीं रहेंगे। अरे ये क्या, ये टोकरी तो बिल्कुल टूट चुका है। जाने से पहले मैं अपनी बच्चे के लिए एक साइकिल बना लेता हूँ। यार, मैंने सोचा था अगर मैं दूसरे शादी कर लेता हूँ तो अपनी बच्चे की परवरिश अच्छे से कर पाऊंगी। लेकिन यार, ये लड़की तो बेहद ही घमंडी निकली ना है। इसे मेरे बच्चे की फिक्र ना है, इसे अपनी पति की फिक्र। अब तो मैंने सोच लिया, मैं इस गांव में रहूंगा ही नहीं। मैं अपनी बच्चे को लेकर कहीं दूर चले जाऊंगी। दोस्त ने बोला था, रोज वीडियो बनाने से धीरे धीरे तुम्हारी गरीबी दूर हो जाएंगी। लेकिन दोस्तों, आप लोग मुझे ना लाइक